तो सेंटी भाई ये कौन सा कबूतर है? भैया ये गोल्डन कबूतर है, ये अपन ने बाहर से बुलवाए हुए हैं। ये बाहर से बुलवाए हुए हाँ, हो? ये बाहर से बुलवाए तो ये गोल्डन कबूतर है। आप इसका आंखों का शौक करिए, बहुत शानदार। और ये भी ओड़ा भेड़ा कबूतर है, कलर वगैरह पूरा लगा हुआ है। आंखों का शौक करिए गाइस, वह क्या जर्राद है इसकी आंखों में, ये देखिए। इसके पल्लों का शौक करवाता हूँ। अभी पल्ले पूरे इसके पूरे पुराने पल्ले हैं। हाँ, अभी अपन ये जब गर्मी का टाइम आएगा उड़ाने का, तब अपन सीजन आएगा जब हाँ, पर दे देंगे इनका। और इसकी टेल देख सकते हैं, सिंगल, ये सिंगल दूम, ये देखिए, बहुत ही टॉप क्वालिटी का है ये। हाँ, अभी गोल्डन कबूतर। कबूतरों ने खाना वगैरह दाना पानी सब करे हुए हैं। और ये इसके पंजे, ये पंजों का शौक करिए। ये चेक करिए कबूतर, ये फुल वजूद कबूतर का गोल्डन कबूतर, बहुत ही शानदार।